प्री स्कॉलर्स स्कूल दाखिले से पहले वाले बच्चों के लिए इमोशन कोचिंग यानी जज्बात की तरबियत के पांच मराहल जैसे जैसे आपका बच्चा बड़ा होता है उसके जज्बाती में ज्यादा तरह की तब्दीलियां आने लगती हैं, जबकि उसका मिजाज और तरजीहात ज्यादा नुमाया हो जाती हैं। जैसे ही आपका बच्चा प्री स्कूल के सालों में दाखिल होता है आप इमोशन कोचिंग के पांच मराहल से रुजू कर सकते हैं अपने बच्चे के जज्बात से मुस्बत अंदाज में निमटने के लिए जज्बात के नज्म जब्त में रहनुमाई फराहम करें और मसर तरीके से मसाइल के हल के लिए इससे आपके बच्चे की जिस्मानी और जहनी तंदरुस्ती में मदद मिलती है पाँच मराहल में ये शामिल है अपने और अपने बच्चे के जज्बात में होने वाली तब्दीलियों ऐसी आगाह रहे अपने बच्चे के जज्बात के इजहार को तालुप और तालीम के मौके के तौर पर देखने के लिए अपना नुकते नज़र तब्दील करें हमदर्दी से सुने अपने बच्चे के जज्बात को समझें और कबूल करें अपने बच्चे को अल्फाज में जज्बात का इजहार करने में मदद करें और हदूद तय करें और मसाइल हल करने के लिए अपने बच्चे के साथ काम करें अब आइए एक नज़र डालते हैं कि वाले पांच मराहल कैसे लागू कर सकते हैं इमोशन कोचिंग अमली इस्तेमाल वाल और देखभाल करने वाले किन्डर के बाहर अपने बच्चों को लेने के लिए इंतजार कर रहे हैं एक छोटी बच्ची अपने दादा को अपनी ड्राइंग दिखाने के लिए पुरजोश है दादा जान देखो उसके दादा बगैर दिलचस्पी के जवाब देते हैं हाँ हाँ जल्दी करो बस रवाना हो रही है छोटी बच्ची अपने दादा का गैर दिलचस्पी वाला जवाब सुनकर मायूस हो गयी उसी दौरान लड़की की क्लास का एक लड़का अपनी मम को भी अपनी ड्राइंग दिखाते हुए कहता है देखे मम मैंने ये बनाई है ये मम अपने बेटे के जज्बात से बाख़बर होने की अहल है और देखती है कि उसका बेटा खुश है लेकिन उसे अफरा तफरी का एहसास हो रहा है क्योंकि वो जल्दी में है ताहम मम खुद को नुकते नजर बदलने और अपने बेटे के साथ खुशी मनाने के इस मौके से फायदा उठाने की याद दिलाती है तो मम की बेजारी मुस्कुराहट में बदल जाती है वो अपने बेटे को हमदर्दी से सुनती है और वो ये कहकर कर लफ्जों में जज्बात के इजहार में मदद करती है तुम इस ड्राइंग से बहुत खुश हो है ना? लेकिन हमें अभी जाना है जब हम घर पहुँचे तो तुम मुझे इसके बारे में सब बताना मम फिर हदे तय करती है और मसाइल हल करने के लिए अपने बेटे के साथ काम करती है और इमोशन कोचिंग का इस्तेमाल करते हुए अपने बेटे से जुड़ने के इस मौके से फायदा उठाती है आइए एक और सूरत हाल देखते हैं। ये छोटी बच्ची स्कूल से घर पहुँच कर बड़बड़ाती है मैं कल स्कूल नहीं जाऊँगी ये सुनकर मम ने अपनी बेटी के मनफी जज्बात कम करने की कोशिश की और पूछा स्कूल में बहुत मज़ा आता है ना यकीनन आप जाना चाहती हैं इसी दौरान डैड को याद है कि उसे अपनी बेटी के जज्बात से बाख़बर रहना है और देखा कि वो कितनी परेशान लग रही है उसके बाद वो अपना नुक़ नजर बदलता है और खुद को याद दिलाता है कि उसकी बेटी अभी अपने जज्बात को अच्छी तरह कंट्रोल नहीं कर सकती इसलिए वो उसकी वजुहत जानने और उसे तसल्ली देने की कोशिश करता है उसकी बेटी परेशान नजर आ रही होती है और फ़र्श को घूर रही होती है डैड उसके पास आता है और पूछता है आप परेशान लग रही हैं? क्या कल स्कूल में कुछ होना है लड़की अपने डैड की तरफ देख कर जवाब देती है मुझे कल एक कहानी सुनानी है मुझे डर है कि जब मैं गलतियाँ करूँगी तो क्लास मुझ पर हंसेगी हमदर्दी के साथ सुनने के बाद डैड अपनी समझ का इजहार करता है जज्बात को अल्फाज में बयान करने में उसकी मदद करके ओह मैं जानता हूँ तुम कैसा महसूस कर रही हो तुम्हारी जगह मैं होता तो मैं भी डर जाता लड़की सर हिलाती है उसके डैड उसके साथ हल पर तबादलाए खयाल करके हद मुकर करने और मसले को हल करने के लिए उसके साथ काम करने की कोशिश करते हैं हम चंद बार एक साथ मशक करें क्या अगर आप टैडी को अपने साथ स्कूल ले जाएं तो क्या होगा आपका क्या ख्याल है लड़की कुछ देर सोचती है और कहती है मैं चाहती हूँ कि टैडी मेरे साथ चले और इस तरह डैडी इमोशन कोचिंग के पाँच मराहल का इस्तेमाल करते हैं जब तक आप अपने बच्चे की नशो के मुख्तलिफ मराहल में अपने बच्चों की जज्बाती तब्दीलियों पर तवज्जो देते हैं समझते हैं और कबूल करते हैं और जज्बाती तरबियत के पाँच मराहल लागू करते हैं बशमूल जज्बात से आगाह रहें नुक़ नजर तब्दील करें हमदर्दी के साथ सुने जज्बात के अल्फाज में इजहार में मदद करें हदूद तय करें जो मसाइल को हल करती हैं। आप अपने बच्चे की सेहतमंद नशो नुमा में मदद कर सकते हैं और वाल और बच्चे का एक करीबी रिश्ता बना सकते हैं इसके बारे में मजीद बच्चों की समाजी जज्बाती नशो नुमा और जज्बात का जवाब कैसे दिया जाए शीख और छोटे बच्चे को बरा करम वीडियो देखिए ऐसा साथ और राबते अहम है और इमोशन कोचिंग पर तजावीज मजीद समझने के लिए इमोशन कोचिंग के पाँच मराहल के बारे में बराए मेहरबानी फैमिली हेल्थ सर्विस की वेबसाइट मुलायजा करें महकमा सेहत वेबसाइट डब्ल्यू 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 डॉट एफ एच एस डॉट जी ओ वी डॉट एच के आरोप तशरीफ़ लाए और मुतल पैम्फलेट्स का हवाला दें यह वीडियो की तरफ से तैयार किया गया है